एक कुत्ते के पीछे भाई, आदमी के पीछे तो कोई नहीं पड़ता है, कुत्ता के पीछे ही बच्चा भी हाथ धो के पड़ा हुआ है। लॉयल्टी मैटर, सही बात है। उसे या तो तुम बिलोटा को भी पाल लो, लॉयल है तो। बिलोटा भी अपना नहीं नहीं, बिलोटा भी अपना होता है। बिलोटा अपना नहीं होता है, ये बिलोटा के अंदर जेनेटिक। ओहो, मेरा वाला कोई- बिलोटा अच्छा है पर। कोई अपना नहीं होता है। नहीं, मेरा बिलोटा अच्छा है यार, कसम से। तुम्हारा बात मानता है। नहीं मानता तो उठा